ऑल राइट गाइज, स्वागत है आपका गणेश आईबीडी चैनल पे। तो गाइज कैसे हो आप लोग, कमेंट में ज़रूर बताना। तो आज का वीडियो बहुत ओपी और बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है, क्योंकि गाइज हमें पता चला है कि इंडियन बाइक ड्राइविंग 3D के इस सिटी में एक फरारी छुपाई गई है। मतलब उनको पता है कि ये हम फ्रैंकलिन सब मिल के हम कार्स चोरी कर पाते हैं, तो इसलिए उन्होंने एक फरारी हिडन में रखी है। तो वो फरारी हमें ढूंढ कर आज हमें हिडन करना है। और ये मुझे पता नहीं था, ये मेरे दोस्त ने कहा है। अब भी घर पे आया है ये, और ये बोला कि एक फरारी है, पर इसके पास कोई भी आइडिया नहीं है कि वो फरारी है कहाँ और किधर है और किसकी है, ये कुछ भी पता नहीं है। तो भाई हमें तो उसको चुराना है, तो भाई पूरा प्लान बनाना होगा हमें। तो पहले तो इसकी शक्ल देखो भाई, घबराई है भाई। ये बोल रहे इतनी महंगी फरारी है, किसी महंगे आदमी की होगी तो केस हो जाएगी। पर भाई हमें ना क्या टेंशन लेने का। चलो गाइस, पहले तो हमें जाना होगा, मतलब पता ही नहीं हमें कि किधर है कैसी है। तो भाई इससे पूछना होगा। तो ये बोल रहा है एक बार मुझे कि अपने पुराने घर में जाओ, और जो हमने घर रेंट में दिया है उधर एक बंदा रहता है, और उस बंदे के पास भाई उसका लोकेशन हो सकता है, मतलब वो भी ऐसे ही काम करता है। तो भाई वो बोला है कि उनके पास लोकेशन हो सकता है। तो चलो ऑलराइट, सीधा हम बढ़ते हैं उधर, और उधर से हमें जाना भी पड़ेगा सीधा उस तरफ। तो पहले तो कपड़े चेंज कर लेते भाई, ऐसे हुलिया में तो हम नहीं जाएंगे। तो ऑलराइट गाइस, हमने हमारा पूरा हुलिया बदल डाला है, और देख सकते हो क्या दिख रहा है भाई, किसी को पहचानने भी नहीं आएंगे अब हम। तो भाई सीधा बढ़ते हमारी पुराने हाउस की तरफ। यहाँ पर देख सकते हैं हमारी है BMW M3। भाई साहब क्या लग रही है अपनी BMW। भाई ये तो हमारे पैसे की है भाई, कुछ भी बोलो, नहीं तो बोलोगे चोरी करके ये नहीं रही भाई, ये तो अपने पैसों की है। पर भाई पहले तो हम देखेंगे, और भाई वो फरारी करके हम बाद में पिकाएंगे, मतलब उसको मॉडिफाई करके, मतलब किसी को पता नहीं चलेगा, ऐसे मॉडिफाई करेंगे और उसको अपने शोरूम में लगाएंगे और उसको सेल कर देंगे। फिर पैसे ही पैसे होंगे हमारे। हमको तो अभी ये नहीं चाहिए, क्या बोलते हैं इसको, फरारी की ज़रूरत नहीं है, अपने पास बहुत अभी कार्स है। मतलब अभी तो इधर हमने इस वीडियो में BMW दिखाई है, पर और कार्स है हमारे पास, तो कोई ज़रूरत नहीं। चलो पहले तो हम बढ़ते हैं हमारी पुरानी घर की तरफ भाई। जाते जाते कुछ होना नहीं चाहिए भाई, ठीक से जाना होगा हमें सीधा अपने पुराने घर की तरफ। तो चलो जाते हैं अपने पुराने घर की तरफ, कि ये लेने आने वाला हूँ। तो चलो गाइज, पहले तो हम बढ़ते हैं अपनी BMW के पास। भाई BMW भाई पूरा रजिस्टर हो जाएगा भाई रोड पे, किसने चुराई। तो भाई BMW से तो हम ये काम नहीं करेंगे, अपनी भाई मेहनत की कमाई है भाई ये BMW। तो चलो गाइज, ये बाय बाय करने के लिए आ चुका है। तो चलो बढ़ते हैं सीधा आगे। पूरे गन्स करती है, क्योंकि सिक्योरिटी अगर होगी, मुझे तो पता नहीं सिक्योरिटी नहीं होगी मुझे तो लगता है, पर अगर हो गई तो भाई दिक्कत हो सकती है। इसलिए भाई हमें ठीक से गन्स भी हमने रिलोड कर चुके हैं। तो चलो गाइस, सीधा अपने घर की तरफ बढ़ते हैं। घर की तरफ बढ़ने के बाद हम एक निंजा, मतलब वो निंजा बाइक है ना भाई, मैं ऐसी काम के लिए ही यूज़ करता हूँ। तो भाई वो इधर होगी, तो चलो गाइस वो हम यूज़ करेंगे और जाएंगे सीधा उस हिडन। तो ऑलराइट गाइस, देख सकते हो हमने निंजा हमारी कार इधर मंगा ली है। और गाइस अब हमें हेलमेट भी पहनना पड़ेगा भाई, बिल्कुल भी रिस्क नहीं लेंगे, क्योंकि भाई इतने बाल बढ़ा दिए हैं, मास्क लगाया तभी भी रिस्क नहीं लेंगे भाई, हेलमेट तो पहनना पड़ेगा। हेलमेट पहनने के बाद जाएंगे, कोई पहचान तो बिल्कुल भी नहीं पाएगा। तो चलो गाइस, पूरे राइडर निकले भाई, उनको पता ही नहीं चलेगा कि ये क्या करने वाला है। तो चलो मैं सीधा आपको इधर अभी नहीं बताऊंगा कि किधर है वो किधर नहीं। तो भाई अभी सीधा जाएंगे, और देखो आप भी कैसा प्लान है हमारा, मतलब मेरा। अभी तो मेरे साथ में इधर कोई नहीं है, क्योंकि चलो गाइस पहले तो हम काम की तरफ बढ़ते हैं। और मुझे लोकेशन पता चली, उधर हमें जाना पड़ेगा। चलो गाइस, इधर नाइट का सीधा शोर
करना नहीं होगा, हमें ज़्यादा शोर नहीं करना चाहिए, धीरे धीरे हम जाएंगे। अभी तो हम हमारे नए घर की तरफ आए हैं और गाइस चलो चलो हमारे नए घर की तरफ देख सकते हो भाई अपना नया घर कैसे लग रहा है, कैसे चमक रहा है भाई रात का। और हमें इधर से लेफ्ट लेना है, हमें बता दिया गया है कि इधर से लेफ्ट लेना है। और भाई इधर से अंदर किधर तो हो सकती है या नहीं, रुको ठीक से लोकेशन हमें याद करनी पड़ेगी क्योंकि भाई ये आसान काम नहीं होने वाला। उन्होंने क्या बताया कि ऐसी जगह है ना, ऐसी बिल्डिंग है ना, ऊपर पार्किंग है, उसमें ही किधर तो है, ऐसे उसने तो बताया है। भाई अपनी निंजा गिर गई, चलो कोई बात नहीं। इधर देख सकते हो हेलमेट उतारते हैं पहले तो, हाँ। और इधर देख सकते हो ये भी पार्किंग है। तो गाइस देखते हैं पहले तो कि क्या है और क्या नहीं है। इधर चुपके से हमें जाना पड़ेगा। भाई बैक साइड में भी रखी होगी क्या पता नहीं हमें, तो चलो भाई चुपके से जाना पड़ेगा। तो भाई देख सकते हो कहानी में आ गया है ट्विस्ट, भाई अपना भाई भी इधर आ चुका है। अभी हमें लोकेशन बताया ना, वो पुराने घर में जो रहता था वो भी इधर आ चुका है और वो बोल रहा है कि पीछे ही कार है और बंदे भी है भाई, 2 बंदे बोल रहे हैं। तो बोला वो रिलोड करके रख देना अपनी AK-47 और धीरे धीरे जाओ। चलो गाइज हम दोनों अब इस प्लान में शामिल हुए हैं। ओह माय गॉड, ये देख सकते हो इधर ही एक बंदा है भाई, इसको पहले नहीं मारेंगे, बाद में वो आ जाएगा। नहीं तो रुको, ये पीछे देखने से पहले देखते हैं किधर। ओ भाई ये फरारी देखो यार, 2 बंदे हैं भाई, पीछे नहीं देखने चाहिए। रुको भाई इधर आजा, इधर आजा, पीछे आजा यार। हाँ हाँ तो चलो गाइस देख सकते हो 2 फरारी भाई, एक फरारी और ये 2 बंदे हैं। पहले किसको मारे भाई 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 भाई, भाई। खलबली मचल गई भाई, खलबली मची है। लो तो चलो भाई पहले तो सीधा गायब हो जाते हैं भाई, हम सीधा गायब। अपना फ्रेंड बोला है भाई मेरे पास कार लेके आया हूँ, तो भाई वो उस कार से आएगा और हम जाएंगे सीधा फरारी लेकर। गाइस देख सकते हो किधर से उतारनी होगी हमें फरारी, भाई इधर से तो टाइल्स से ख़राब हो जाएगी यार। चलो कोई बात नहीं, बाद में हम रिपेयर कर देंगे, कोई बात नहीं। और देख सकते हो भाई मिशन हमारा कंप्लीट हो चुका है क्योंकि हमने चुरा लिए अपने लिए एक फरारी। गाइस देख सकते हो क्या ओपी लग रही है ये फरारी, क्या चमक रही है। तो चलो पहले तो हम घर पे रखेंगे भाई, उससे पहले सेफ नहीं फील होता है। तो चलो पहले तो घर में जाएंगे और भाई देखते हैं क्या होता है क्या नहीं। क्या फरारी भाई, क्या स्पीड है भाई, क्या स्पीड है भाई, किधर ठुक ना दे यार, नहीं तो शुरू होते ही खत्म हो जाएगा अपना खेल। तो चलो भाई पहले तो हम फरारी और भाई हमारी BMW भी, पर भाई ऐसे खुले में नहीं रखेंगे अपनी फरारी। चलो अब तो अपनी ही होगी, तो अपनी बोलने को कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो हम पीछे रखेंगे इधर चिपक के अपनी फरारी। तो चलो गाइस हमने रख दी इधर फरारी। अगर आपको वीडियो पसंद आया होगा तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। मिलते हैं अगली नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।